हाय ऑल देयर, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। आज मैं फिर से बर्प चैलेंज करने वाली हूँ। रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे बर्प चैलेंज का रिक्वेस्ट काफ़ी टाइम से आ रखा था, लेकिन मैंने किया नहीं था क्योंकि अभी बीच में मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब नहीं थी, तो मैंने वैसी वीडियोज़ नहीं डाली थी। अभी कल मैंने अपलोड की थी वीडियो, तो उसमें आप लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला मुझे, तो थैंक यू सो मच फॉर दैट। ऑल्सो मैं आज बर्प चैलेंज जो करने वाली हूँ, लास्ट टाइम मैंने वाटर से किया था, नॉर्मल वाटर से। इस बार मैं ग्लूकॉन डी से करने वाली हूँ। वैसे रिक्वेस्ट मुझे आया था सोडा से और स्प्राइट, फैंटा, इन सब से आया था। लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि ना तो मैं पीती हूँ सॉफ्ट ड्रिंक्स और ना ही मैं प्रमोट करती हूँ इस चीज़ को। मैं बिल्कुल भी अपने घर में सॉफ्ट ड्रिंक्स यूज़ नहीं करती हूँ। नींबू पानी पीते हैं हम लोग, ग्लूकॉन डी पीते हैं हम रूह अफ़ज़ा पीते हैं, लेकिन सॉफ्ट ड्रिंक्स नहीं पीते हैं। क्योंकि ना सॉफ्ट ड्रिंक्स जो होते हैं उनमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, वो बहुत ज़्यादा डैमेज करती है आपके लंग्स को, आपके सिस्टम को। तो मैं भी आपको एडवाइस दूंगी कि आप लोग अगर पीते हैं तो उसको स्टॉप कर दीजिए। मैंने सोचा था कि सिर्फ एक चैलेंज ही तो करना है, चैलेंज कर लेते हैं सोडा से या, लेकिन जब मैंने छोड़ दिया है ना, तो बस छोड़ दिया, नहीं पीती मैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो नहीं पीते हैं फिर भी वीडियोस बनाते हैं, तो उनके लिए बहुत बड़ा वाला थम्स अप है। लेकिन मुझ में इतने गट्स नहीं है कि मैं बना पाऊँ। तो क्योंकि मैंने बहुत टाइम पहले ही छोड़ दी कोल्ड ड्रिंक वगैरह, काफ़ी टाइम हो गया तब से मैंने छोड़ दिया है, शादी से पहले से ही छोड़ रखा है। तो हमारे घर में ना आती है ना हम लोग पीते हैं। हाँ, अगर ऐसा है कि जैसे किसी की शादी है घर में और कोल्ड ड्रिंक्स हैं, तो हार्डली कभी मतलब एक सिप ले ली हो मैंने है, तो वो बात अलग है। लेकिन नहीं तो मैंने काफ़ी टाइम से छोड़ दिया है। तो मैं आपको भी बोलूँगी कि आप लोग भी इस चीज़ को बिल्कुल भी मत पीजिए। तो मैं ग्लूकॉन डी से करूँगी। ग्लूकॉन डी इज़ वेरी गुड फॉर योर एनर्जी लेवल। आपको, आपका अगर बीपी कम हो रहा है, आपका एनर्जी लेवल कम हो रहा है, गर्मियों में हो ही जाता है नॉर्मली, मेरा भी हो जाता है, मोस्टली लोगों का हो जाता है। तो बच्चों की बात अलग है, बच्चों में तो एनर्जी लेवल हाई होता ही है, यंगस्टर से या फिर जो ओल्ड एज लोग हैं। तो आपको ग्लूकॉन डी किस तरीके से प्रिपेयर करना है, किस तरीके से लेना है, वो मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। ये आपके लिए हेल्पफुल भी होगी, साथ ही साथ चैलेंज भी हमारा हो जाएगा। ओके, तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि किस तरह बनाना है ग्लूकॉन डी। बहुत सिंपल है, मोस्टली सबको आता होगा, फिर भी मैं एक बार शेयर कर देती हूँ, बिकॉज इट्स माई ड्यूटी टू शेयर गुड थिंग्स विद यू। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम बनाते हैं ग्लूकॉन डी। देखिए मेरा ग्लूकॉन डी हो गया है रेडी। पूरा फिल नहीं है, पूरे से थोड़ा सा खाली है, मैंने आपको दिखाया भी था। और मैंने इसमें 4 स्पून डाला है ग्लूकॉन डी। तो मेरी बेटी को भी बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं उसको थोड़ा सा ज़्यादा सा डाल के देती हूँ ग्लूकॉन डी, तो उसको खट्टा खट्टा सा लगता है ना, तो वो बहुत अच्छे से पी लेती है। ग्लूकॉन डी और नींबू पानी ही मैं उसे देती हूँ। कभी भी मैं उसे सॉफ्ट ड्रिंक इंट्रोड्यूस करवाने वाली नहीं हूँ बिल्कुल भी, कि वो सॉफ्ट ड्रिंक्स की एडिक्ट हो जाए। मैं उसको चिप्स वगैरह भी कम देती हूँ। हाँ, चॉकलेट्स अभी ऐसा होता है, जैसे कभी कोई ओकेजन होता है घर में तो कोई ले आता है उसके लिए, तो वो अलग बात है। लेकिन चॉकलेट्स मैं खुद से खरीद कर उसे बहुत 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 कम देती हूँ। अब तो बिल्कुल ही मैंने बंद कर दिया है। तो अच्छी चीज़ें अपने बच्चों को खिलाइए, फ्रूट्स खिलाइए आप अपने बच्चों को, और जितना आप उनकी टेस्ट बड को प्रमोट करेंगे ना, उतना ही ज़्यादा वो चीज़ें मांगेंगे खाने के लिए। चीज़ें खिलाइए, बाहर की ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो चीज़ें आपको पता है कि बेकार है उसकी हेल्थ के लिए बच्चे की, तो आपको खुद से जब आप कम करेंगे तो बच्चे का भी ऑलरेडी कम हो जाएगा वो। ठीक है, तो अच्छी अच्छी चीज़ें खाइए, हेल्दी रहिए। आजकल के टाइम तो वैसे भी हेल्दी रहना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना बर्प चैलेंज। बहुत ज़्यादा मैंने
टॉकिंग कर ली है तो बर्प चैलेंज स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल भी कट नहीं लगाऊंगी वीडियो में, अनकट वीडियो होगा। हमेशा की तरह मेरा चैलेंजिंग वीडियो अनकट होता है। आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैलेंजिंग वीडियोस की प्लेलिस्ट में जाकर के आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो इसमें अच्छे से डिज़ोल्व हो गया है ग्लूकोन डी। इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है मुझे, किसी भी सॉफ्ट ड्रिंक से बहुत अच्छा है। और मैं गट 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 करके नहीं पीती हूँ, कभी भी पानी ऐसे नहीं पीना चाहिए। तो ये भी आपके लिए यूज़फुल है कि गट गट करके पानी नहीं पीना चाहिए, हमेशा सिप सिप करके पीना चाहिए। बर्फ आएगी तो ऐसे भी आ जाएगी, ज़रूरी नहीं कि मैं एक साथ पीऊँगी तो ही आएगी। बहुत खट्टा अच्छा टेस्ट है। ये फ्री आई थी ग्लूकोन डी के साथ ही, क्योंकि मैंने आपको दिखाया बड़ा वाला पैकेट था। तो इसको आप और भी तरीके से यूज़ कर सकते हो। अगर आप जॉगिंग करते हो तो तब भी ले जा सकते हो इसे। जब तक पेट नहीं भरेगा तब तक बर्फ़ नहीं आएगी। अभी मेरा पेट भरा नहीं है, खाना खाए हुए मुझे थोड़ा सा टाइम हो गया है। वाह, बहुत अच्छा टेस्ट है। देखिए फर्स्ट आ गई, फर्स्ट बर्फ आ गई मुझे। दूसरी आ गई। हमेशा बैठ करके आराम से पीना चाहिए पानी, कभी भी खड़े होकर नहीं पीना चाहिए, क्योंकि इससे आपके घुटनों में दर्द हो जाता है। ये बहुत ज़्यादा नॉलेज वाली बात है, घुटनों में दर्द हो जाता है, हमेशा बैठ कर पीना चाहिए। शायद मुझे एक और आ रही है, इसीलिए मैं थोड़ा सा वेट कर रही हूँ। अभी और पीती हूँ, उससे आ जाएगी। आ गई। और आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या मेरी वीडियो ब्लर होती है बीच में, तो मैं थोड़ा सा सेटिंग करूँगी कैमरा में। वैसे यहाँ से देखने में तो नहीं होती, लेकिन शायद फ़ोन्स में होती है, हर फ़ोन का अलग अलग सिस्टम होता है ना। एक और आ रही है मुझे बात। दो आ गई, छोटी सी एक और आ गई। ज़रूर कमेंट करिएगा कि क्या मेरी वीडियो ब्लर हो रही है, क्योंकि मैंने थोड़े से रिजोल्यूशन में चेंजेस किए हैं अपने कैमरे के। काफ़ी ज़्यादा मैंने पी लिया है। इतना था जहाँ फिंगर दिख रही है मेरी, इतना था और अब इतना रह गया, तो मैंने इतना पी लिया। अगर ये सॉफ्ट ड्रिंक होती ना तो मुझे 2 सिप भी पीना भारी पड़ जाता, उसमें मेरी तो हालत ख़राब हो जाती। थोड़ा सा बच्चा है इसलिए मैं दिखा रही हूँ। आई थिंक आ रही है बट खट्टा है, थोड़ा सा मिक्स कर देती हूँ इसे, शायद नीचे बैठ गया है इसमें। नहीं, पूरा मिक्स है। ओके,
तो अब मेरा पेट पूरा फुल हो गया है। पेट फुल हो जाता है तो जब तक बर्फ़ नहीं आती तो अजीब सा लगता है। पूरा फिनिश हो गया ये, थोड़ा सोचा था। पूरा फिनिश हो गया ये, देखिए सारा मैंने पी लिया। तो बर्फ़ भी आ गई, अच्छे से आई बर्फ़। तो ये हो गया मेरा चैलेंज कंप्लीट। तो ये था मेरा बर्पिंग चैलेंज। कैसे लगा आपको ज़रूर कमेंट करिएगा और लाइक ज़रूर करिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हो ना तो बहुत गंदा लगता है, अच्छा नहीं लगता। कितनी ज़्यादा मेहनत से बनाओ वीडियो तो लाइक भी नहीं मिलता है, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ, टेक केयर, बाय बाय।